जब तुमको लगे कि मेरे दो फैक्ट्री हो जाएगी तुम्हारी बंद, अब तुम अपना इंश्योरेंस करा लो, अपनी गाड़ी हो तो बना लो। मेरा नाम ओगी, आई एम अ कैट, मेरे भाई के पास है बहुत सारा कैश। हम दोनों चले कॉकरोच, चिकन कॉकरोच, इसकी एक मेरा भाई पूरा जेंटलमैन। मेरा नाम ओगी, आई एम अ कैट, मेरे भाई के पास है बहुत सारा कैश। हम दोनों चले कॉकरोच, चिकन कॉकरोच, इसकी एक मेरा भाई पूरा जेंटलमैन। पर मैं पूरा मेंटल मैन, पर मेरी लाइफ में भी एक सा कौन है। मेरे दिल में थी ओलिविया, मैंने प्यारी उसे अभी किया। मेरा नाम ओगी, आई एम अ कैट, मेरी लाइफ है पूरी मैट, पर मेरे पास भी ना है दो जेट। कॉकरोच ऐसा बना रैप का थ्रेट। बेटा पापा बोलने की आदत डालने, थोड़ा कम उछलने की आदत डालने, इज्जत चाहिए तो गाना वो कैसे की वॉइस और मेरी वॉइस चाहिए तो 50 हो जानी चाहिए। और इस वीडियो को होनी चाहिए प्लीज लाइक कर दो जल्दी से और 50